गाइस जैसा कि आप लोगों को मैंने बताया था कि ये गूगल लेंस कौवा का बता रहा है, बट ये जो है चिड़िया, इसको मैं अपने ही आंवला के पेड़ पे देखा था। उसका हो सके तो आप लोगों को घोंसला भी दिखाई दे रहा होगा, छोटा सा ये वो दिख रहा है, ये वही है, ये वही है घोंसला इसका। ठीक, अब मैंने इसको तो यहाँ ला के रख दिया है खिड़की पे, ताकि दोनों उड़ जाए। देखते हैं क्या हो सकता है। कोयल का बच्चा है। इसके बाद में आप लोगों को ये वीडियो भी दिखाऊंगा, आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो देखना आप लोग, ठीक है गाइस। एक का तो देखो आँख ही नहीं, आँख बंद करके सो रहा है। अभी जैसे छुएंगे देखो आँख खुल लिया, सो रहा था दोनों। चलो ठीक है, बाय।